والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأهل بيته وأمته أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس، قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا. صدق يا رب العالمين وصدق رسوله الكريم الأمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي. حق يا نبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. درود پاک پڑھا دیں گے. الصلاة والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ علیک و صحابک یا سیدی یا نہایت محترم مکرم معظم معزز حاضرین و سامعین، علماء ملت اسلامیہ، سنا خانان شیر لسان، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. حاجی چودھری محمد افضل صاحب نے تقریباً چار ساڑھے چار پونے پانچ بجے مجھے یہ حکم فرمایا کہ 7 بجے چلنا ہے، محفل کا آغاز ہے، تو فوراً بعد آپ ہی کا خطاب ہے. تو مجھے تو ساری صورت حال میرے سامنے تھی کہ جس طرح خطابات ہمارے ہاں جو سلسلہ ہوتا ہے، جو مہمان آئیں انہیں ٹائم نہ دیا جائے تو بھی مسئلہ ہوتا ہے، مہمانوں نے ایک لمحہ بھی آپ کا ضائع نہیں کیا، ہر لمحہ رحمتیں برس رہی ہیں. سبحان اللہ، ہر لمحہ اللہ کی رحمتیں برس رہی ہیں. حافظ صاحب نے نہایت پرمنظر خطاب فرمایا، اور اسی طریقے سے سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے غلاموں نے بھی اپنی اپنی حاضری پیش کی اللہ جل شانہ وتم احسانوں کی بارگاہ میں. میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ کریم سب کی حاضریوں کو قبول فرمائے. اب چونکہ نماز مغرب کے ٹائم پر آدھا گھنٹہ تقریباً باقی ہے، آدھا گھنٹے سے بھی تھوڑا وقت، میں نے اس لیے خطبے کو ترنم میں نہیں پڑھا، اور اسی طریقے سے میں نے ابھی نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اشعار بھی نہیں پڑھے، لیکن نظم کی صورت میں یہ چاہوں گا کہ ایک دو شعر ضرور ہم مل کر پڑھ لیں، تاکہ تھوڑی سی محفل میں آپ کے ساتھ مل کر بھی رونق پیدا ہو. تو مجھے امید ہے کہ آپ لوگ میری اس ہینوور یعنی جرمنی کے اندر جو آج پہلی حاضری ہے، اس میں آپ مجھے کچھ سنائیں گے، میں آپ کی خدمت میں کچھ بات عرض کر سکوں گا. اور ویسے ہم سارے سرکار کے ثنا خان ہیں، سارے سرکار کے ثنا خان. اسے نہیں کہتے کہ جس کی آواز اچھی ہو، ثنا خان اسے نہیں کہتے کہ جو پیسے کے لیے نعتیں پڑھتا ہو، ثنا خان اسے نہیں کہتے کہ جو مال کے لیے نہ اس کے چہرے کی صورت ایسی ہو کہ جو سنت کے مطابق ہو تو وہ جائے اور ایک گلوکار کی طرح رات گزار کے پیسے فکس کر کے لے کر واپس آ جائے. ثنا خان وہ بھی ہو سکتا ہے کہ جو گناہگار ہو، کپڑے پھٹے ہوئے ہوں، اور پھر کسی مجلس میں جا کر بیٹھا ہوا ہو اور اس کے دل کے اندر سے حب مصطفیٰ کریم کے ذکر کے نکل آئے. تکبیر اللہ اکبر، اس کے دل کی چمک، اس کے دل کے اندر دھڑکن میں، اس کے دل کی ہر آہ میں، اس کے دل کے اندر عشق میں، اس کے سرور میں، اس کے سکون میں، اس کے ذہن میں، اس کے قلب میں، اس کی روح میں، اس کے جسم میں محبت رسول کی صدایں گونج رہی ہیں. اسی لیے میں یہ بات کہنے پر مجبور ہوں، حقیقت میں وہ لطف زندگی پایا نہیں، ٹائم نہیں ہے. اس لیے اسی شعر کو، چلو اور نعت ہم نہیں پڑھتے، اسی شعر کو ہم سب مل کر پڑھ لیتے ہیں. پڑھیں گے، بولو پڑھیں گے نا. اور جس طرح کہ مجھے یہ بتایا گیا کہ یہ مقام ایسا ہے کہ نام گلزار مدینہ ہے، گلزار مدینہ. ابھی 3 ہفتے پہلے میں گلزار مدینہ کے اسی گل باغ میں موجود تھا، اور انشاءاللہ آج یہاں ہوں، اگلے ہفتے پھر وہاں پہنچوں.
उसी जगह पर जाऊंगा जहां पर वाकई बाग है, तो मैं चाहता हूं आप भी चले वहां पर, यहां पर नाथ के लिए पहुंचे। हकीकत में वो लुत्फे जिंदगी पाया नहीं करते, हकीकत में वो लुत्फे जिंदगी पाया नहीं करते, हकीकत में वो लुत्फे जिंदगी पाया नहीं करते। जो यादे यही बात मैंने कही है इब्तदा में कि जो जिन जिन के दिल बोले वो नमः सुभान अल्लाह, के दिल बोले जिनकी रूह बोले, जो यादे मुस्तफा से दिल को पहलाया सरकार ने बुला लिया है। सुभान अल्लाह। बच्चे पढ़ो, जो यादे मुस्तफा से को पहलाया नहीं करते, ये दरबार सुभान अल्लाह अपनों का क्या कहना, यहाँ अपनों का क्या कहना, यहाँ से हाथ खाली गैर भी जाया नहीं करते, यहाँ से हमारी मान में और भी वजद आ जाए। अरे ओ ना समझ, ओ ना समझ कुर्बान हो जा इनकी चौखट पर, ये लम्हे से मिलाता रहा आयत, फिर जो देखा तो नाते नबी बन गई। लड़ी बन गई आयतों से मिलाता रहा आयतें, फिर जो देखा तो नाते नबी बन गई, फिर जो देखा तो नाते नबी बन गई। वो कौन है जो तलबगार जन्नत नहीं, ये भी तस्लीम जन्नत है बागे हसी, उसने जन्नत को जब भी समेटा गया मुस्तफा के नगर की गली बन गई।
मुस्तफा के नगर की गली भर गई। जब छिड़ा तस्करा उसने सरकार का बद्दुआ कह दिया पर अमर पढ़ दिया, आयतों की तिलावत भी होती रही नात भी बन गई बात भी बन गई। टाइम ही इस अंदाज से है कि ज्यादा मैं इस पर यहाँ पर बैठूंगा। शुक्रिया उन दोस्तों का, उन साथियों का, उन मुहिबों का, उन मुखलिसीन का, और शुक्रिया हजरत अलामा हाफिज मोहम्मद सुभान साहब क्यूला का कि जो कल से मेरे साथ स्पेन में और स्पेन से यहाँ पर आए हैं। और ये दरवेश सिर्फ हस्ती है कि जिन्होंने वहाँ पर पेरिस में ये रबी अरुण शरीफ में दावत दी तो हजारों के इत्तमाम अल्हम्दुलिल्लाह वहाँ पर हमने गुफ्तगू की और हजारों के वाकईतन हजारों का इत्तमा था। और अल्हम्दुलिल्लाह मरकजी जामा मस्जिद कुबा मस्जिद है पेरिस के अंदर, उसके ये खतीब व इमाम हैं। और अल्लाह जल्ला शानहु व तम्मा एहसानहु की बारगाह में दुआ करता हूँ कि इस तरह के जो मुखलिस फिल्ला और मुखलिस लिल्ला और फिद्दीन हैं, अल्लाह जल्ला शानहु व तम्मा एहसानहु ऐसे उलमा के साए मसलक पर कायम अता फरमाए। मेरे नहायत मुखलिस साथी और नहायत ही मोहब्बत वाले साथी जनाब हाजी मोहम्मद अनवर साहब भी ये बहुत अरसा से कोशिश में थे कि ऐसा भी हो कि एक दिन हैनोवर या जर्मनी के अंदर और फला फला इलाके में यानी स्पेन के अंदर भी गुफ्तगू हो। हम अल्हम्दुलिल्लाह कल वहां भी हाजिर हुए। अल्लाह का शुक्र है कि चंद लम्हात उसके हबीब के जिक्र के लिए आज भी यहां हुए। ये चंद लम्हात उसके जिक्र के लिए, उनके जिक्र के लिए मिलना ये कमाल से कम नहीं है। उसके फजल और करम की हद है कि उसने अपने महबूब के लिए हमें मुंतखब किया कि जिसका जिक्र वो खुद करता है। हमारी कोई ऐसी नेकी है जो उसे पसंद आई है और उसने कहा आओ वो काम करो जो मैं भी करता हूँ। वो काम करो जो मैं भी करता। बोलो बोलो वो काम करो जो मैं भी करूं। वो क्या है? कहा कि वो काम जिक्र मुस्तफा है। वो काम जिक्र मुस्तफा है। वो काम जिक्र या ला ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। पहले कलिमा तौहीद, फिर कलिमा रिसालत। इसकी हकीकत फरमाए, इसकी हकीकत भी यही है कि पहले जिक्र हबीब का। सुभान अल्लाह। क्यों? पहले हबीब ने कहा ला इलाहा इल्लल्लाह। पहले हबीब ने कहा जब नूर मुस्तफा को वजूद मिला तो सबसे पहले अल्लाह का जिक्र करने वाला कौन? सरकार। बोलो कौन? सरकार। सरकार का नूर। कहा कि मेरे हबीब ने जो सबसे पहले कहा वो सबसे पहले आया। हबीब ने कहा ला इलाहा इल्लल्लाह, फिर मैंने जवाब में कहा मोहम्मद रसूलुल्लाह। पहले यार का जिक्र है फिर मेरा जिक्र है। सुभान अल्लाह। वो समझिए जो पहले यार की जबान से निकला वो पहले आया, जो मेरी जबान यानी मेरी जबान कुदरत से निकला वो बाद में आया, तो पहले कलमाए मोहम्मद है फिर कलमाए खुदा। सुभान अल्लाह। तकबीर अल्लाह। मैं जब ये सोचने लगा कि मेराज का जिक्र हो, मेराज का तज़किरा हो, मेराज तो उरूज को कहते हैं, मेराज तो बुलंदी को कहते हैं, मेराज तो इंतहा को कहते हैं, मेराज तो अल्लाह का निशान हो तब मैं साथ। देखो ना, आज मैं आपके पास आया, बिला तमसील बात समझाना चाहता हूँ तवज्जो से। मैं आपके पास आया, इसमें मुझे उरूज मिला या आपको? मैं रसूलल्लाह को आ गया। भाई सुने, बात समझाने के लिए कर रहा हूँ।
हमेशा ऐसा होता है जब कोई आला आला अदना के पास आए, आला अदना के पास आए तो उरूज अदना को मिलता है, बादशाह रियाया के पास आए तो रियाया का उरूज होता है। बोलो किसका उरूज होता है? रियाया का, कि उनके घर में अब फूला नहीं समझता वो बंदा जो कहे कि मेरे घर में कायरा आया था। नहीं समझे मेरी बात? अब मैं आगे नहीं कुछ कहना चाहता, बस यहाँ पर ही कहना चाहता हूँ, मेरे घर में कहरा आया था, मेरे घर में खैरा आया था, मेरे घर में फुला आया था। अरे इनकी हैसियत क्या है कि ये हुकूमत के मिनिस्टर हैं, ये वजीर हैं, ये वजीर हैं, या लिहाजा जिसके घर में जाए तो वो फूला नहीं समझता, वो राहें सजाता है, वो रस्ते सजाता है, वो राहें सजाता है, लोगों को बुलाता है। अरे फला आज अफसर साहब ने कहा आज सैयद आ रहा है, आज फला आ रहा है, आज फला आ रहा है, किसी को फोन किया, किसी को इश्तिहार किया, किसी को कुछ कहा, ये तो दीन की बात थी। अरे वो लोग खुशियां इसलिए मनाते हैं कि उनके घर में कोई बड़ा आ जाए, मैं कुर्बान जाऊं, मेरे हबीब मस्जिद हराम से निकले, मस्जिद अक्सा गए, कुरान ने गवाही दे दी, सुभान अल्लाह असरा भी अब नहीं लेलम मिनल मस्जिद हराम इलल मस्जिद अक्सा, और मेराज हुजूर का जिक्र, अरे हुजूर के मेराज की जिक्र की कहां बात है, मस्जिद हराम आला या मस्जिद अक्सा आला? सुभान अल्लाह, बोलो ना, मस्जिद हराम आला का मस्जिद अक्सा, और मस्जिद हराम यार मस्जिद हराम में एक नेकी एक नमाज पढ़ो तो कितनी नमाजों का सवाब है? बोलो ना, ऊंची बोलो, हम बात समझा के आगे बढ़ूंगा, अगर 10 मिनट ऊपर चले जाए तो मारोगे तो नहीं, नहीं, नहीं। है गुजरात में काफी लोग हो और काफी गुजरात जो आओगे गुजरात में और तुसी हो तो मैं गुजरात का फिक्र ना करो, तवज्जो से बात सुनो, मेरी तरफ तवज्जो करें, मस्जिद हराम अफजल के मस्जिद अक्सा, मस्जिद हराम 1,00,000 का सवाब मस्जिद हराम में और 25,000 का सवाब मस्जिद हदीस मौजूद, मस्जिद नबी में 50,000, मस्जिद हराम में 1,00,000, मस्जिद अक्सा में 25,000। कुरान कहता है सुभान अल्लाह, दिल तो चाहता था मैं कुरान पढ़ूं आपके सीने पर उतारूं, पर सुभान अल्लाह, पढ़ूं कुरान, पढ़ूं कुरान, بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله سبحان الذي يسرى بعبده سبحان الله سبحان الله سبحان الله ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذي باركنا حوله لنريه من اياتنا कुरान करीम इस बात पर गवाह हो गया और लोगों बात यार की है कुरान में नात बन गई यार का सफर मेरा भी सफर हुआ, मैं कल से निकला मैनचेस्टर पहुंचा, मैनचेस्टर से स्पेन गया, बार्सिलोना में गया, बार्सिलोना से हैनोवर में आया, हैनोवर से हम पहुंचेंगे पेरिस में जाएंगे, वहां पर पहुंचेंगे फिर वापस जाएंगे, ये सारा सिलसिला बना। मैंने आया अकेले ही था, अकेले ही आ गया, आगे लोग मौजूद थे इज्जत बख्शने वाले, आ गए, हो गया, सफर खत्म हुआ, पर ये भी सफर है, सदके जाऊं वो सफर पर, वो भी सफर है, वो भी सफर है, वो भी एक बादशाह जाता है उसके साथ एक लिखने वाला होता है, कई झूठे सच्चे सिहाफी साथ चले जाते हैं, पर मैं सदके जाऊं आज मुस्तफा का सफर होने वाला है और साथ सिहाफी वो गया जो हर नबी की बात लिखने वाला है, अभी तक बात पहुंचाने वाला है, और फिर जिस किताब को लिख रहा है अल्लाह का कलाम और कुरान करीम बन रहा है, इस सफर की दास्तान पर कुर्बान जाऊं, इस सफर की अजमत पर कुर्बान जाऊं, इस सफर की बुलंदी पर कुर्बान जाऊं, इस सफर की शान पर कुर्बान जाऊं, इस सफर की अजमत पर कुर्बान जाऊं कि जहां जाने वाला नबियों का इमाम है, लिखने वाला फरिश्तों का सरदार, सुभान अल्लाह, तकबीर मस्जिद हराम अफजल, मस्जिद हराम अफजल, बोलो ऊंची बोलो, मस्जिद हराम अफजल,
मस्जिद अक्सा से मस्जिद हराम, फिर सरकार गए मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा का जिक्र हुआ, मस्जिद अक्सा का जिक्र हुआ, मस्जिद अक्सा की तरफ गए मेरे करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गए। मैं कुर्बान जो इस सफर की भी अजमत बुलंदोबाला है, अब ये आला नहीं है यानी मस्जिद अक्सा आला नहीं है, फिर भी कहा बारकना हौलहु लिनुरियहु मिन आयातिना लिनुरियहु। एक मजे की बात बता दूं, मस्जिद हराम के अंदर की बात नहीं थी, हालांकि मस्जिद सबसे अफजल थी। बारकना हौलहु मस्जिद हराम के माहौल की बात की, इर्द गिर्द की बात की, फरमाया कि बरकतें इर्द गिर्द है, या अल्लाह घर तेरा है तो बरकतें बाहर है। सुभान अल्लाह माशाल्लाह, घर तेरा है तू कहता अंदर बरकत है, यहाँ पर कह दिया कुरान में बरकतें बाहर है, मालिक ये मसला क्या है? फरमाया घर तो मेरा है पर अंदर से बाहर बरकतें ज्यादा है, मालिक कैसे? कहा वहाँ पर नबियों के डेरे हैं, जहाँ नबियों के डेरे होते हैं वहाँ बरकतें ज्यादा होती है। मस्जिद हराम अल्लाह का घर है कि नहीं, बोलो ऊंची बोलो ना, मैं दलील से दलील लेके आगे बढ़ूंगा। मस्जिद हराम अल्लाह का घर है, 1 लाख का सवाब है, पर तवाफ करो तो रकत कहाँ पढ़ते हो? मकाम इब्राहिम। 2 रकत कहाँ पढ़ते बोलो, ऊंची बोलो कहाँ पढ़ते हो? अल्लाह घर तो सारा तेरा है, बरकतें सारी है, काबे के अंदर कह देता, काबे के अंदर कह देता। इस तरफ मुंह करते हैं मकाम इब्राहिम की तरफ, मुंह नहीं करते, मुंह किधर करते हैं? काबे की तरफ करते, बोलो ना कहाँ करते हैं? काबे की तरफ करते हैं, तो इधर का कह देता, तूने इधर का क्यों कहा? इधर 2 रकतें पड़े, कहा मुंह उधर है बरकत इधर है। मुंह उधर है बरकतें इधर है, मालिक क्यों कहा? यहाँ इसलिए बरकत है कि यहाँ मेरा खलील खड़ा हुआ, यहाँ मेरा खलील खड़ा हुआ, जब खलील खड़ा हुआ तो मेरे खलील ने मेरे यार का जिक्र किया। अब ये चूंकि मौजू ये नहीं है, लेकिन ये बात समझाना तो जरूरी है कि हजरत इब्राहिम ने जब दुआ की रब्बना फबास फीहिम रसूलन मिनहुम, उधर हजरत इब्राहिम ने ना जब मुस्तफा पढ़ी ना जब हबीब जिब्रिया पढ़ी, सुभान अल्लाह, एक तो कुरान बना, दूसरी ना जब रसूल मकबूल पर, ऐसा हुआ कि पत्थर का दिल नरम हुआ, दिल ही नहीं पत्थर ही नरम हो गया, पत्थर ऐसा नरम हुआ अंदर कदम चले गए, निशानी ऐसी बनी कि खालिक ने कहा ऐ इब्राहिम पत्थर, अच्छा हो सकता है कि किसी के ज़हन में आए, नहीं नहीं नहीं, ये जिक्र की इसमें खासियत क्या है, जिक्र ही की खासियत क्या है? तो मैं कहूंगा इब्राहिम तो पहले भी मौजूद थे, कभी कहीं जाते थे, कभी कहीं जाते थे, कितने पत्थर हैं जो नरम हुए, कितने पत्थर हैं जो नरम हुए, कितने पत्थर हैं जहाँ पर आपके कदम गाड़े गए, कहीं और है? नहीं है। कब काबा मुकम्मल हुआ, मुकम्मल करने के बाद कुरान गवाह है इस बात पर, फाइजर करो इब्राहिम कमाला मिन अल बैत व इस्माइल रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंत समीउल अलीम, और उसके बाद नाक अली रब्बना बबास फीहिम रसूला, ऐ अल्लाह काबा मुकम तामीर करना मेरी ड्यूटी थी, इसका नाम मोहम्मद रसूल अदा करना तेरा काम है। सुभान अल्लाह, कर दे इधर ये दुआ कर रहे हैं उधर पत्थर नरम हो रहा है। खालिक ने कहा ओ लोगो काबे में आए हो तुम्हें बरकत हो, मस्जिद हराम में आए हो तुम्हें मुबारक हो, यहाँ पर सफा मरवा करोगे तुम्हें मुबारक हो, यहाँ तवाफ किया है तुम्हें मुबारक हो, जमजम पियोगे तुम्हें मुबारक हो, ये सारे अफाल करोगे तुम्हें मुबारक हो, पर बात याद रख लो एक काम ना भूलना, मालिक क्या कहा 2 रकअत जरूर पढ़ो, या अल्लाह क्यों कहा कि मेरे नबी के मिलाद का तज़किरा करने की याद में नहीं करेंगे, मेरे नबी की आमद का तस्करा करने जो हजरत इब्राहिम ने किया, जो हजरत इब्राहिम ने या अल्लाह वो तो कर गए, कहा हजरत हाजरा भी तो एक ही बार दौड़ी थी, वो कयामत तक जिंदा रख दिया दौड़ को, इसी तरह हजरत इब्राहिम ने चाहे दुआ यहाँ पर मांगी थी, एक बार हमने कयामत तक हर आने वाले के लिए जरूरी कर दिया, उसे पता चले कि ये मकाम इब्राहिम मोहम्मद मुस्तफा की विलादत की याद का नाम। समझ आई है मेरी बात? क्या नहीं आई? मस्जिद हराम से निकले मस्जिद अक्सा, कहो सुभान अल्लाह, मस्जिद हराम से बात तो ये कह रहा था कि जहां नबी होते हैं वहां बरकतें होती हैं, बोलो वहां पर है
हुजूर जब रास्ते में गुजरे तो एक हुजूर फरमाते रहे तो मूसा मरत तो इंदा कसीम रहमान रहे तो मूसा कायम यसल्ली फी कब्रही सुभान अल्लाह कायम यसल्ली फी कब्रही कब्रही मैं टाइम बार बार तो देखना कोई नहीं खतरा कोई खतरा नहीं की गल है बाद में चापे ने लड़ पड़ी और कभी सुने लड़के दो गलियां बाहर अल्लाह ताला तनु अमन ते सुलह ना रखे आमीन आमीन और इत्तेफाक ना रखे आमीन पक्का पक्का सच्चा सच्चा अकीदा रखियो ते फिर कभी खतरा नहीं होना बेशक दरमियान वाले बंदे कभी इधर ते कभी उधर ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਬੰਦੇ ਕੋਲ ਜਾਨ ਛੁੜਾ ਕੇ ਰੱਖੀ ਗੱਲ ਸਮਝ ਆਈ ਏ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਬੰਦੇ ਮਸਜਿਦ ਕੀ ਕਰੀਏ ਮਸਜਿਦ ਹੀ ਹੈ ਨਾ ਐਸੀ ਬਾਤ ਨਹੀਂ ਮਸਜਿਦ ਅਗਰ ਮਸਜਿਦ ਹੀ ਹੋਤੀ ਤਾਂ ਰਸੂਲ ਕੋ ਇਜਾਜ਼ਤ ਹੋਤੀ ਮਸਜਿਦ ਜ਼ਰਾਰ ਨਾ ਜਾਣੇ ਬੇਸ਼ੱਕ ਸਰਕਾਰ ਕੋ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਲਾ ਤਕੁਮ ਫੀਹੀ ਅਬਦਾ ਨਮਸਜਿਦ ਉਸ ਸਾਲ ਤਕਵਾ ਮਿਲ ਅਵਲ ਯੋਮ ਅਹਕੁਨ ਤਕੁਮ ਫੀ ਕਿ ਖਾਲਕ ਨੇ ਇਹ ਕਾਨੂੰਨ ਬਣਾ ਦਿਆ ਉਹ ਬੇਸ਼ੱਕ ਮਸਜਿਦੇ ਹੋਰ ਵੀ ਹੋਤੀ ਹੈ ਪਰ ਮਸਜਿਦ ਵਹੀ ਪੱਕੀ ਸੁੱਚੀ ਹੋਤੀ ਹੈ ਜਹਾਂ ਅਬੂ ਬਕਰ ਜੈਸੇ ਹੋਤੇ ਹੈ ਫਾਰੂਕ ਜੈਸੇ ਹੋਤੇ ਹੈ ਉਸਮਾਨ ਜੈਸੇ ਹੋਤੇ ਹੈ ਜਿਨੇ ਜਹਾਂ ਨਬੀ ਕੀ ਨਾਤ ਪੜੀ ਜਾਏ ਵਹੀ ਸੱਚੀ ਮਸਜਿਦ ਹੋਤੀ ਹੈ रास्ते में हजरत मूसा की कब्र के ऊपर से गुजर हुआ हुजूर ने फरमाया राई तो मूसा कायमन युसल्ली फी कब्रही नबी ने किसी से पूछा नहीं सरकार गुजरने लगे जमीन के अंदर एक शख्स को देख लिया सिर्फ देख ही नहीं लिया हुजूर ने पहचान भी लिया राई तो मैंने देखा सुभान अल्लाह की था कि हमने देखा हुजूर ने फरमा मैंने देखा बोलो मैंने देखा क्या देखा मैं राई तो मूसा मैंने देखा यानी पहले कहा राई फिर कहा मूसा पता ये चला कि देख भी लिया पहचान भी लिया देख भी लिया पहचान भी लिया बोलो देख भी लिया पहचान भी लिया पहचान भी लिया देख भी लिया पहचान भी लिया फिर कहा कायमन वो खड़े हैं उनकी हालत को भी देख लिया सुभान अल्लाह एक होता बंदा बैठा हुआ एक होता बंदा लेटा हुआ एक होता है बंदा सोया हुआ एक होता है बंदा चलता फिरता सरकार ने फरमाया मैंने उनकी हालत को देखा कि वो खड़े हैं अपनी कब्र के अंदर और नाम उनका मूसा है यानी पता ये चला कि रसूल पहले ही जानते हैं सुभान अल्लाह सरकार को पहले ही तारफ करवा दिया गया सरकार तो पहचानते हैं आदम का हुलिया सरकार जानते हैं नूह का हुलिया सरकार जानते हैं इब्राहिम का हुलिया सरकार जानते हैं इस्माइल का हुलिया सरकार जानते हैं सुलेमान का हुलिया सरकार जानते हैं दाऊद का हुलिया सरकार जानते हैं हारून का हुलिया सरकार जानते हैं मूसा का हुलिया सरकार जानते ईसा अलैहि सलाम का हुलिया सरकार सुभान अल्लाह अल्लाह अकबर नारे रिसाले रसूलुल्लाह नारे हैदरी अली सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया राईतु मूसा मैंने देखा हजरत मूसा खड़े हैं बोलो हजरत मूसा जी बोलो हजरत मूसा खड़े हैं हम जुमे के बाद जब सलाम पढ़ते हैं तो लोग पूछते हैं ये जो खड़े होकर सलाम पढ़ने कहां से साबित हुआ सुभान अल्लाह मुझे किसी मौलवी ने पूछा शाहजी ये कहां से साबित है ये मैं वजीराबाद में एक बार बयान करने के लिए गया शाहजी कहां से साबित है वाकया मेराज का हो रहा था मैंने कहा ये साबित कहां से है ये साबित मूसा अलैहि सलाम से है सुभान अल्लाह बोलो ना सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह वो कहने लगा ये कैसे मैंने कहा वो ऐसे कि हुजूर ने फरमाया मैंने देखा मूसा अलैहि सलाम खड़े हैं बोलो क्या है खड़े हैं मैं आपसे पूछता हूँ कि हजरत मूसा को पता नहीं था आज सवारी आने वाली है सुभान अल्लाह पता था कि नहीं पता था जी बोलो पता था कि नहीं पता था मौलवी से पूछो वो भी कहेगा पता था बेशक भाई क्यों इसलिए कि मूसा अलैहि सलाम यहाँ भी मौजूद है छठे आसमान पर भी समझे कि नहीं समझे तो पता ये चला मूसा अलैहि सलाम को पता था वो आ रहे हैं तो फिर कब्र में नमाजें शुरू क्यों कर दी ना यूसल्ली फी कब्रही
سلی سلات کا معنی صرف نماز ہی نہیں ہے, سلات کا معنی درود بھی ہے. سبحان اللہ. نہیں سمجھے تو جب بندہ اس دنیا میں ہو پھر تو نمازیں فرض ہوا کرتی ہیں, جب قبر میں چلا جائے تو نماز فرض ہوا کرتی نہیں. کسی بولو نماز فرض ہوا کرتی نہیں. نہیں, اب آپشنل ہے, اب چاہے تو جو چاہے کرے. نبیوں کو اللہ نے شان عطا کی ہے, چاہے تو قبر میں رہے, چاہے تو باہر جائے, چاہے تو مسجد اقصی میں پہنچے, چاہے تو آسمان اوپر جائے, چاہے تو قبر میں رہے. تو اس کا مطلب یہ ہوا حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنی قبر میں کھڑے ہو کر ایک تو یہ کر رہے تھے, حضور کا دیدار کرنے کے لیے کھڑے تھے. سبحان اللہ. اور میری بات نہیں سمجھے میری, سمجھ رہی آپ کو؟ ایک تو دیدار کرنے کے لیے کھڑے تھے اور پھر کھڑے ہو کر یہ بتا رہے تھے. اور لوگوں, جب مصطفیٰ کا دیدار ہو, جب دل میں اشتیاق حبیب کبریا ہو, جب دل میں محبت رسول کی آہ نکلے تو کھڑے ہو کر کیا کرو؟ مصلی فی قبرہ. میں یعنی موسیٰ اپنی قبر میں کھڑے ہو کر مصطفیٰ کا استقبال صلاۃ و سلام پڑھ کر رہا ہوں. سبحان اللہ. نماز پڑھنا تمہارا کام ہے, مصطفیٰ کا استقبال کرنا کے لیے قبر میں کھڑے ہو کر درود پڑھنا موسیٰ علیہ السلام کا. سبحان اللہ. تکبیر. غلط فہمی نہ رہے, حضرت موسیٰ علیہ السلام قبر میں ہیں, اب یہاں سے حضور آگے نکلے, اب یہ نماز پڑھ رہے تھے تو نماز پڑھتے رہتے, حضور تو لمحہ گھر میں آگے چلے گئے, مسجد اقصیٰ میں پہنچے. ابھی ان کا سلام ہی نہیں ہونا چاہیے تھا, ابھی ان کے اتحیات پیچھے تھی, ابھی ان کا قعدہ پیچھے تھا, ابھی ان کے سجدے پیچھے تھے, ابھی ان کے رکوع پیچھے تھے, ان کے دو رکعت پڑھتے ہوئے وہ کہاں گئے, کہاں سے ہو کر آ گئے. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام یہ بات سمجھا رہے ہیں لوگوں, تمہاری سمجھ میں آنے والی بات نہیں ہے, معجزہ کہتے ہی اسے ہیں جو تیری میری سمجھ میں نہ آئے. عقل جہاں پر ان کی ساری کا اعلان کر دے کہ میں اس قابل نہیں ہوں اس بات کو سمجھ سکوں. لہٰذا موسیٰ علیہ السلام نے بتا دیا کہ قبر میں کھڑا ہونا میرا نماز کے لیے نہیں تھا بلکہ حبیب کے اوپر درود پڑھنے کے لیے کھڑا ہونا تھا. تو پتہ یہ چلا کہ جب سنی عاشق رسول کھڑا ہو کر اپنے آقا پر درود پڑھتا ہے تو نبی کی سنت پر عمل. سبحان اللہ, ماشاءاللہ. حضرت موسیٰ یہاں سے آگے گئے کہاں بولو؟ مسجد اقصیٰ. اچھا یہ بتائیے کہ مسجد اقصیٰ میں کتنے نبی تھے؟ ایک لاکھ چوبیس ہزار کم ہو گئے. یوں سمجھ لیں کہ جتنے نبی تھے سارے موجود تھے. جو نبی تھا, آج یہ بھی ایک عجیب بات ہے, جسے نبوت عطا کی تھی, جسے نبوت عطا کی تھی وہ وہاں پر موجود تھا. سبحان اللہ. وہاں پر موجود تھا, وہاں پر کانا نہیں تھا. سبحان اللہ. ہوتا کیسے, وہ تھا ہی نہیں. سبحان اللہ. سمجھ آئی کہ نہیں آئی؟ وہاں پر ایک لاکھ چوبیس ہزار موجود تھے جو نبی تھا, جس کیونکہ قرآن گواہ ہے اس بات پر, والذین یؤمنون بما انزل الیک. سبحان اللہ. ایمان والوں کی پہچان ہے کہ اے اللہ کے نبی, والذین یؤمنون بما انزل الیک, مومن وہ ہوتے ہیں جو آپ پر نازل ہوا اس پر ایمان رکھے, اس پر ایمان رکھے. والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبل. سبحان اللہ. وما انزل من قبل, اور جو آپ سے پہلے گئے ان پہ اوپر جو نازل ہوا اس پر ایمان رکھے. اب آپ پر اور پہلے کا ذکر ہے, اگر کوئی بعد ہوتا تو پھر کہتے جو آپ کے بعد ہے نہ اس کا قرآن میں ذکر نہیں, یعنی پہلو کا ذکر ہے اور پہلو کے بعد آخری محمد الرسول کا ذکر. سبحان اللہ, ماشاءاللہ. قرآن پاک سے یہ بات واضح ہے, اس یہ نقطہ بھی سمجھے, یہ نقطہ جانے اور سمجھے. وہاں پر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لے گئے مسجد اقصیٰ میں. بولو کہاں گئے؟ مسجد اقصیٰ. مسجد اقصیٰ میں گئے, وہاں پر ہر نبی موجود ہے. حضرت اب وہاں پر ایک جلسہ ہو گیا. آپ نے بھی جلسہ کیا ہے نا؟ بولو نا. وہ شک یہ جلسہ ہے, یہ جلسہ ہو رہا ہے نا؟ بولو کس چیز کا جلسہ ہے؟ حضور کے ذکر کا. حضور کے ذکر کا. حضور کے ذکر کا. میں کل بیان کر رہا تھا اسپین میں, تو میں نے وہاں پر یہ کہا کہ اس معراج میں جو ہمیں سبق ملتا ہے اس سبق میں ایک ہی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ جہانوں کو بچانا چاہتا ہے کہ میرا اور میرے محبوب کا تعلق کیسا ہے.